الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. برادران اسلام، اس وقت جو باتیں سنانا چاہتا ہوں وہ تھوڑا سا خلط ملط ہو رہی ہیں ذہن میں، موضوع کے اعتبار سے ذہن میں ہے کہ کچھ سناؤں حضرات صحابہ کی عظمت کے بارے میں، لیکن اس سلسلے میں جو بات ذہن میں آ رہی ہے وہ ایک کبیر ترین روایت ہے، وہ سناؤں کہ یہ سناؤں، کوشش یہ کروں گا روایت کو لے لوں، اس کے ایک حصے میں وہ جز بھی ہے جو ہم سنانا چاہتے ہیں. اللہ کرے کہ وہ بات جو نافع ہو، سب کے لیے فائدہ مند ہو، وہ زبان سے نکلے. اس وقت امت کی انفرادی حالت اور اس وقت امت کی اجتماعی حالت مجموعی طور پر تباہ اور برباد ہو چکی ہے، باعتبار مادیت بھی اور بے اعتبار روحانیت بھی. بس یہی ایک وجہ ہے کہ یہ امت برباد نہیں ہو رہی، مکمل تباہ نہیں ہو رہی ہے، کہ حضرت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے بیک وقت اس امت کی ہلاکت سے اللہ کی پناہ مانگی ہوئی، اس امت کے لیے حفاظت مانگی ہوئی، وہ دعائیں ہیں جو بچائی ہوئی. ورنہ اگر آثار و قرائن کو دیکھتے ہیں تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ صاحب اس میں سے کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہے جس کو چھوڑا گیا ہو. جو باتیں وجہ تباہی ہیں اس کو سمجھنے کے لیے یوں ذہن میں رکھیں، کوئی بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو اس کا حافظ کون ہوتا ہے، اس کا محافظ کون ہوتا ہے، اس کا نگہبان، اس کا مہیمن کون ہوتا ہے؟ محققین کا کہنا یہ ہے کہ حق تعالی جل جلالہ عم نوالہ کی اس میں المہیمن کی تجلی اس بچے کی حفاظت کرتی، کب تک کرتی ہے؟ تا وقت کہ وہ دنیا میں نہ آ جائے. جب ولادت ہو گئی، اللہ تعالیٰ نے چھوڑ دیا یا ابھی بہرا بٹھایا ہوا ہے، فرمایا ادھر تخلیق ہوئی انسان کی، ادھر اس کے ساتھ دو چیزیں پیدا ہوتی، ایک شیطان پیدا ہوتا ہے اور دوسرے فرشتہ پیدا ہوتا ہے. حق تعالیٰ کی کرم فرمائی یہ ہوتی ہے کہ وہ فرشتہ اس بچے کی حفاظت پر مامور ہوتا ہے، وہ فرشتہ اس بچے کی حفاظت پر مامور ہوتا ہے. یہ وجہ ہے بڑے بڑے حادثات بعض اوقات ہو جاتے ہیں لیکن بچے بچ بھی جاتے ہیں. یہ الگ بات ہے بسا اوقات آزمائشیں مقصود ہوتی ہیں، منشاء ربانی ہوتی ہیں تو شکار بھی ہو جاتے ہیں، لیکن کوئی عبث چھوڑا ہوا نہیں ہے، کوئی ہر ایک اللہ کی حفاظت میں. حفاظت کا پہرا اٹھا، آدمی کے اوپر مصائب، آلام، پریشانیاں، تکالیف، بیماریاں، صعوبتیں، مشقتیں، یہ سب کے سب واہ ہو جاتی. نہیں سمجھ میں آیا؟ تھوڑا اور اس کو کھول دیتے. دیکھو بھائی، ایک آدمی گورنمنٹ جاب کرتا ہے،
सीएम बन गया, रेड अलर्ट मिल जाता कि नहीं बात, पीएम बन गया, जेड सिक्योरिटी मिल गई कि नहीं मिल गई, बनते ही आदमी मुख्तार दायरे में आ जाता है, हिफाजत के पहरे में आ जाता है, इधर ओहदा खत्म, बाकी रहता कुछ भी तो खत्म हो जाता कि नहीं होता। अरे साहब इतने बड़े गाड़ियों के रेल पेल थी, लंबे चौड़े लोग थे, गनमैन थे, बड़े बड़े पहलवान आगे पीछे लगे हुए थे, ये सब कहाँ चले गए? बोले ओहदा खत्म, वो सब खत्म, प्रोटोकॉल सारा सारा खत्म। ओहदे की वजह से प्रोटोकॉल होता है, और जब ओहदे का एहतराम नहीं होता और ओहदा चला जाता है किसी भी वजह से, तो फिर अब वो प्रोटोकॉल बाकी नहीं रहता। एक मोमिन का प्रोटोकॉल ये है कि वो अल्लाह की हिफाजत में होता है, ता वक्त है कि वो अल्लाह की नाफरमानी वाला कोई काम न करे। वो काम बिलखुसूस उन कामों में जो अल्लाह की नाफरमानी के हैं, जिसको नबी अलैहि सलाम ने बता दिया कि ये काम मत करो, फिर तुम करोगे, तो नतीजा ये होगा कि वो जो अल्लाह ताला की जानिब से एक प्रोटोकॉल है, अल्लाह की जानिब से जो हिफाजत का पहरा है, वो उठा लिया जाए। जब ये उठता है पहरा खुदाबंदी हिफाजत का, फिर आजमाइश आती है, वरना उससे पहले आजमाइश किसी मोमिन के पास नहीं आ सकती, उससे पहले मुसीबत किसी मोमिन के पास नहीं आ सकती, इतनी हिफाजत में होता है अल्लाह ताला। हमारे नबी अलैहिस्सलाम ने 1500 साल कबल ही हमें मुतनब्बेह कर दिया कि कुछ काम ऐसे हैं जो मत करो, अगर करोगे तो इंफिरादी तौर पर भी तुम्हारे लिए परेशानियां, और अगर करोगे तो इज्तमाही तौर पर भी तुम्हारे लिए हलाकतें और बर्बादियां। उसकी मुख्तलिफ शक्लें हैं और उन शक्लों में कोई शक्ल भी नमूदार हो सकती है। मैं जो रिवायत सुना रहा हूँ आपको हाशिए मिश्कात पर मिल जाएगी। हुजूर अलैहिस्सलाम ने खबर दी है, इदा फअलत उम्मती 15 खसलतन हल्ला बिहा अलबला, जब कोई बंदा 15 कामों में से कोई काम करने लगता है, हल्ला हल्ला कहते हैं हलाल कर देना, जायज कर देना, गुंजाइश दे देना, इजाजत दे देना, ठीक है, गिरह खोल देना, ये सब माना आते हैं इसमें। हल्ला अल्लाह ताला इजाजत दे देते हैं, गिरह खोल देते हैं, हिफाजत की गिरह खुल जाती है, खारिज से जो असरात हैं वो दाखिल होंगे, इसकी अल्लाह की तरफ से उनको इजाजत मिल जाती है। बचना चाहिए नहीं बचना चाहिए उन 15 कामों से? बचना चाहिए। यही सवाल सहाबा ने भी किया, वमा ही या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, 15 काम क्या हैं जिसके करने की वजह से आजमाइशों का दरवाज़ा खुल जाता है, हिफाजत की गिरह खुल जाती है? तो हुजूर अलैहि सलाम ने खबर दी है, ये थोड़े थोड़े सिर्फ लफ्ज़ और माना बताऊंगा, असल मौजू मेरा जो है वहां ले जा करके उसमें थोड़ा सा खोलने की कोशिश करूंगा जो मेरे मौजू का हिस्सा है, क्योंकि रिवायत सुना दी तो रिवायत का तर्जुमा भी सामने हो तो बेहतर है असबाब के हासिल करने के लिए। इदा कान अल मगनम दुवला, जब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तुम्हें सरपरस्ती अता फरमाई, एक माना जब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तुम्हें तुम्हारे कुछ चीज़ों को जेर और मातहत कर दिया, तुम्हें अमारत अता फरमाई, जब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तुम्हें इख्तदार अता फरमाया, जब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तुम्हारे हाथ में ज़माम हुकूमत अता फरमाई, ये सब माना इसमें आते हैं। हम हर एक जवाबदार, हमारी रईयत है नहीं, छोटे भाई बहन हमारी रईयत, बीवी रईयत, बच्चे रईयत, सब जवाबदार है ना, तो इन पर हम हाकिम हुए कि नहीं हुए? ये पहला दर्जा है। मस्जिद के सदर बन गए,
मदरसे के सदर बन गए तो ये दूसरा दर्जा है, अगर महल्ले के जिम्मेदार बन गए, कोई ओहदेदार बन गए, ये तीसरा दर्जा है। मुल्क के जिम्मेदार बन गए, इख्तदार हाथ में आ गया, ये चौथा दर्जा है। अभी फिलहाल ये एक दर्जों में है और एक दर्जा भी है उसके ऊपर का जिसको खिलाफत कहते हैं, जब तो पूरी की पूरी कौम जो है ना वो मातहत हो जाती है, उम्मत मुस्लिमा मातहत खिलाफत होती है। वो दर्जा अगर नहीं भी पाया जाता तो चार दर्जे तो पाए जाते हैं, बल्कि पांच दर्जे पाए जाते हैं। मैं अपना हाकिम खुद, मैं अपने घर का हाकिम, मैं अपने महल्ले की मस्जिद का मदरसे का खादिम, मैं अपने महल्ले का सरपरस्त जिम्मेदार काउंसलर MLA, मैं अपने शहर अपनी रियासत का MP, हैं? फिर मैं अपने रियासत का CM, मैं अपने मुल्क का PM, सदर जमहूरिया, जैसा जैसा ओहदा बढ़ता जाता है बहरहाल कुछ ना कुछ उसके तसर्रुफात में आ जाते हैं। फरमाया कि जब तुम बड़े हो जाते हो तो कुछ चीजें ऐसी होती हैं जिसको गनीमत कहते हैं। गनीमत इस्तेलाही लफ्ज है फुकहा के वहां, कि जब मैदान जंग में आप किसी पर काबिज हो जाओ, गालिब हो जाओ, तो जो दुश्मन छोड़ दे वो आपके तसर्रुफ में आपकी मिल्कियत में आ जाता है, उसको गनीमत कहते हैं। जो हमारे कब्जे में आया वो हमारा है कि कौम का है? अगर हमने इसको अपनी जाती जागीर समझ ली तो क्या होगा? जाती जागीर जब समझेंगे उसी लम्हे में अल्लाह की जानिब से आजमाइशों की गिरा खुल जाएगी, अल्लाह की हिफाजत की गिरा खुल जाएगी और अल्लाह की जानिब से आजमाइशों का बाब खुल जाएगा। अब मुझे ये बताओ, छोटे से छोटे ओहदेदार से लेकर बड़े से बड़े ओहदेदार तक हर एक कौम के सरमाए को अपनी जाती जागीर समझ रहा है कि नहीं समझ रहा है? कौम का सरमाया जो सबके दरमियान डिवाइड होना चाहिए, उसको जाती जागीर समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे? पहला काम, जब कौम का सरमाया अपनी जाती जागीर समझा जाने लगे तब फिर आजमाइशों का इंतजार करो। ये मुख्तसर जवाब है। اذا كان المغنم دولا نمبر 2 والامانه مغنما, देखो तुम्हारे पास अमानतें रखी जाएं और उन अमानतों का आप लिहाज करे बगैर उसमें खयानत करेंगे तो इसका मतलब है अल्लाह की जानिब से आजमाइशें आएंगी। फिर ये अमानतें दो तरह से हैं, एक अमानत हमारे अनफुस में है, एक अमानत हमारे आफाक में। हमारे अनफुस में अमानत अल्लाह के दिए हुए सिफात है, अल्लाह ने आँख दी अमानत है, इसका इस्तेमाल उसके मंशे के मुताबिक हो रहा है कि मंशे के खिलाफ? अगर अल्लाह के मंशे के खिलाफ है तो ये अमानत में खियानत है। अल्लाह ने कान दिए, ये अमानत है, अगर मंशे के मुताबिक है इस्तेमाल ठीक है, लेकिन अगर मंशे के खिलाफ है ये अमानत में खियानत है। जबान अल्लाह की दी हुई अमानत है, अगर ये अल्लाह के मंशे के मुताबिक इस्तेमाल में है तो ये अमानत है, लेकिन अगर ये अल्लाह के मंशे के खिलाफ इस्तेमाल हुई तो ये अमानत में खियानत है। हैं? ये बतौर मिसाल के 2-3 मैंने अर्ज की हैं, बाकी आप समझदार हैं समझ जाओ। पूरा पूरी बॉडी में सर के बाल से लेके पैर के नाखून तक हर अज्ज बदन और उसके अंदर पाई जाने वाली हर सिफत ये अल्लाह की दी हुई अमानत है। जैसी अल्लाह ने दी वैसी लौटाओ, अगर नहीं लौटाओगे तो तुम खियानत करने वाले हो, अगर तुमने खियानत की तो फिर आजमाइशों का दरवाजा खुलेगा। ये अनफुस की बात है। आफाक में अमानत क्या है? मैंने आपके पास माल रख दिया और ये कहा कि भाई ये आपके पास अमानत है, आप इसको मैं फुला तारीख को आपसे ले लूंगा। अब वो बेचारा अमानत मांगने आया, आप कह रहे हैं कब दिए थे, है ना, तो इसको क्या बोलेंगे? भाई अमानत खा गया ये आदमी, खयानत कर गया ये, बोलते कि नहीं बोलते? कोई जमीन दे दिया आपको, साहब ये थोड़ा सा रख लो, मैं अगर जरूरत है तो इस्तेमाल भी कर लो, जब मैं आ जाऊंगा तो मुझे लौटा देना। आने के बाद बोल रहे हैं तुम्हारे बाबा की जागीर है, तो ये अमानत में खयानत होती नहीं होती?
समझ रहे हैं, ये दूसरी बात। वल अमानत मगनमा, अपने अनफुस में और अपने आफाफ में अल्लाह की दी हुई अमानतें हों या बंदों की रखाई हुई अमानतें हों, जिम्मेदारी ये है कि अमानत में खियानत ना करो। अगर खियानत करोगे अल्लाह की जानिब से आजमाइशों का दरवाजा खुल जाएगा। नंबर तीन, वज़्ज़कातु मग़रमा, वज़्ज़कातु मग़रमा, ये तीसरा जुमला है। जब कौम अल्लाह की दी हुई माल को अल्लाह के बंदों पर खर्च करने में दिल में तंगी पाए तो गोया ये ज़कात तो निकाल रहा है लेकिन ऐसे निकाल रहा है जैसे कोई पेनल्टी हो। मग़रमा गरामा से, गरामा यानी पेनल्टी, अरब में गरामा कहते हैं उसको। भाई तुमने कोई गलती की, गरामा पड़ जाएगा, चालान पड़ जाएगा। जैसे हम बोलते हैं स्कूटर चला रहे हैं, गाड़ी चला रहे हैं, हेलमेट नहीं लगाया, आगे मामू पकड़ लिए, पलीता देते नहीं देते, क्या बोलते उसको, चालान। खुश दिली से देते कि बददिली से देते? हाँ, जब ज़कात ऐसा नापसंदीदगी से, हालांकि ये तो अल्लाह की दी हुई चीज़ है, वल्लाहु यक़बिदु व यबसुत, अल्लाह जिसके लिए चाहता है कुशादगी कर देता है, अल्लाह जिसके लिए चाहता है तंगी कर देता है। ये तो करम है अल्लाह का कि अल्लाह ने तुम्हारे ऊपर कुशादगी कर दी। तो अल्लाह के दिए हुए माल को अल्लाह के बंदों पर खर्च करने में जब तुम बुख़ल से काम लेते हो, बुख़ल क्या है, ज़कात भी नहीं देना, जब तुम बुख़ल से काम लेते हो और देते भी हो तो तंग दिली से देते हो। जब ज़कातें तंग दिली, नहीं देने की बात नहीं कर रहा, नहीं देने पर तो अजाब आता है, जब ज़कात तंग दिली से दी जाए तब फिर आजमाइशें आती हैं। मफहूम समझ में आ रहा? एक है ज़कात नहीं देना, नहीं देने की वजह से बारिशें नहीं आती, या आती हैं तो ऐसी आती हैं जिस बारिश में आफतें होती हैं, मुसीबतें होती हैं, रहमतें नहीं होती, निज़ाम बारिशों का बिगड़ जाता है। मैं नहीं कह रहा, मुहाक्किकीन उलमा का कहना है बारिशों का निज़ाम ज़कातों के बिगड़ने से। यही शाह साहब गुट्टे की मस्जिद है जहाँ हज़रत सूफ़ी साहब रहमतुल्लाह अलैह से एक मरतबा अहलिया ने, महबूब नगर ने एक दरख्वास्त की थी कि हज़रत बड़ा साहत का ज़माना है, बारिशें नहीं हो रही हैं, आप बड़े बुजुर्ग हैं, ज़रा दुआ फरमा दीजिए। तो हज़रत ने यूँ फरमाया था, ये ग़ुलाम मोहम्मद की चादर है, शाह साहब गुट्टे की इस मस्जिद के चबूतरे पर रखता हूँ, आज शाम तक अगर पूरा महबूब नगर ईमानदारी से अपनी ज़कात ला कर जमा कर दे, कसम खुदा की अगर सुबह तक बारिश ना हो तो पूछ लेना। नहीं आई जगह, बारिश भी नहीं हुई, अल्लाह का कसूर थोड़ा ही है, कसूर तो हमारा है। जो ज़कात वाजिब है वो नहीं देते, जो अल्लाह की दी हुई नेमत है, अल्लाह ने कहा है कि खर्च करो तो हम नहीं करते और तंदिली का मुजाहरा करते, तो इसके नतीजे में जाहिर है कि आजमाइशें तो आनी चाहिए। तो इसीलिए फरमाया वज़्ज़कात मग़रमा, जब ज़कातें देने लगो लेकिन पेनल्टी समझ कर, चालान समझ कर, जुर्माना समझ कर, इस्लाम की मजबूरी समझ कर जब ज़कात दोगे ना तंदिली से, तो फिर आजमाइशें आती। तुमने तंदिली कैसे दिखाई? इस जमाने का सबसे बड़ा रोना उसके बाद के जुमले में, वताअर्रजुल ज़ौजतहु, जन मुरीदी, जोरू की गुलामी, जो बंदा करने लग गया समझ लो कि साहब अल्लाह ताला की जानिब से आजमाइशें आई। यहां जन मुरीदी से मुराद बीवियों से मोहब्बत नहीं करना नहीं है, अच्छी तरह जहन में रखे। जन मुरीदी से क्या मुराद है? अगर बीवी ये कहती है नमाज छोड़ो जी पहले काम को जाओ, तो बीवी की सुनेंगे कि रब की सुनेंगे? हाँ, अगर बीवी की ख्वाहिश आड़े आ गए, मसलन बच्चे की शादी करना है, मौलाना अच्छा बयान करे थे सुन्नत के मुताबिक शादी करना है, इरादा हो गया, घर में जाते बेगम बोली बेलन देखे क्या बोल रहे हैं, बाजा भी होना, गाना भी होना, लड़ना भी होना, बोले तो क्या, वो क्या गाऊँ साहब, वो बेगम नहीं मान रहे, इसका नाम है जन्मदिन। ये मत करो, अल्लाह के हुक्म के खिलाफ मत जाओ, बीवी की फर्मा बरदारी। जुमले याद रख लो, मुख्तसर हो जाएगा, अल्लाह के हुक्म के खिलाफ ना हो बीवी की फर्मा बरदारी, रबी के तरीके के खिलाफ ना हो बीवी की फर्मा बरदारी, माँ बाप की खिदमत के खिलाफ ना हो, तब फिर आप उसको जो मोहब्बत देना है दे दो। अगर बीवी माँ बाप से दूर करती है, अगर बीवी मोहम्मद मुस्तफ़ा के तरीके से दूर करती है, अगर बीवी अल्लाह के हुक्म से दूर करती हो, फिर उसकी फरमाबरदारी, इसको जन मुरीदी कहते हैं।
बाकी मोहब्बत करना है, जनमुरीदी नहीं। तीन जुमले याद रखें, अल्लाह के हुक्म के खिलाफ ना जाओ, नबी के तरीक़े के खिलाफ ना जाओ, माँ बाप की नाफरमानी मत करो। अगर ये तीन चीज़ें नहीं करें तो वो जनमुरीदी नहीं है, वो मोहब्बत है उनके साथ। वो करो आप जो करना है, सर से पैर तक पीली दुल्हन बना लो, कोई रोकने वाला नहीं। सुबह से शाम तक चाहने वाले अल्फाज बोल लो, कोई रोकने वाला नहीं। चलिए इसके खिलाफ मत करो, सीधी सी बात। माँ बीवियों की फर्मा बरदारी शरीयत में जब माने हो जाए, तब फरमाया कि ये बीवियों की ऐसी इताअत जब तुम करने लग जाओ कि शरीयत के हुक्म के खिलाफ जा रहे हो, या नबी के तरीके के खिलाफ जा रहे हो, या वालदेन के अगेंस्ट जा रहे हो, तो उसके नतीजे में फिर आजमाइशें खुलती। हो ये जमाना है आंखों देखी सुनाने की, सुनी सुनाई सुनाने की नहीं। कितने माँ बाप हैं जिनको औलादों ने धुतकार दिया, कितने माँ बाप हैं जिनको माँ बाप ने औलादों को, कितने औलादे हैं जिनको माँ बाप ने हकाल दिया। ये वो जमाना है जिस जमाने, अगर माँ बाप ने हकाला है तो ये अलग जुज है, वो भी नहीं करना चाहिए। लेकिन औलादें जब जवान हो जाती हैं, अपने बाजुओं में थोड़ी खुवत आ जाती है, तो अपने माँ बाप को घर से हकाल देते हैं, ओल्ड एज होम बना देते हैं, बूढ़ों के रहने का घर बना देते हैं। तो फिर उनका हाल क्या होता है? उनका लाइफ स्टाइल चेंज हो जाता है, होता नहीं होता? फिर क्या करते हैं? कबूतरों को दाना डाल लेते रहते हैं। फिर क्या करते हैं? कुत्तों को टहलाने के वास्ते लेके निकलते हैं। असल में ये कुत्तों को टहलाने का बज़ाहिर उसको जो शौक लगा है ना, वो माँ बाप की नाफरमानी की नहोसत है। अल्लाह ने कहा कि तू इतना गया गुजरा है, तू तेरे माँ बाप की खिदमत के काबिल नहीं है, तो अब कुत्ते की गुलामी कर बोल के लगा ऐसा है, और उन्हें उसको शौक समझ के कर रहा है। वो शौक नहीं है, अल्लाह की जानिब से इताब है। अगर तुमने माँ बाप की नाफरमानी की, बिलखसूस माँ के साथ नारवा सलूक रखा, तो ऐसी सूरत में आजमाइशें आती। वबर्रा सदीका हो, दोस्तों के साथ, जी सरकार, जो हुकुम सरकार, जैसे आपकी मर्जी सरकार, जैसे आप बोले, जैसा आप बोले, जो बोले, होता नहीं होता ऐसा? वो तो खुद ऐसा होता है। अब्बा बोले बेटे जरा दवा लाना है, तुम्हारे क्या जी सुबह से शाम तक बोझ काम है, परसों लग दिया था ना, इतना जल्दी कैसे खत्म हो गई? दोस्त बोला शाम को पार्टी देना, मैं अलहमदुल्ला होटल में हूँ। क्या बोलता है? अरे आंखों पे साहब आपका हुक्म, चलो। होता बाप को दवा दिलाने पैसे नहीं है गति, दोस्त को होटल को ले जा रहा। इसको बोलते हैं वबर्रा सदीका हो व जफा अबा, दोस्तों के साथ तो याराना है लेकिन बाप से बेवफाई है। उस बाप को भुला दिया जिसने उंगली पकड़ के चलना सिखाया, उस बाप को भुला दिया जिसने बोलना सिखाया, उस बाप को भुला दिया जिसने कितनी ही मर्तबा अपनी जरूरियात की कुर्बानी देकर तुम्हारी ख्वाहिशात को पूरा किया। जब तुम ऐसा करने लगो कि दोस्तों के साथ ऐसा याराना कि शरीयत छूटती है छूट जाए लेकिन दोस्ती ना टूटे, तो समझ लो कि अब हमारे लिए आजमाइशों का दरवाजा खुलेगा। जब तुम ऐसी दोस्ती करते हो कि उस दोस्ती के नतीजे में बाप का हक तलब होता हो, तो समझ लो कि अब हमारे लिए आजमाइशों का दरवाजा खुलने वाला है। बबर व सदीक व जफा अबा, और तुम अपने बाप के एहसानात को फरामोश कर दो, फिर आप पर आजमाइशों का दरवाजा खुलेगा। वकाना ज़ईम अल-क़ौम अरज़लहुम, और कौम के कमीने तरीन लोग तुम्हारे हुक्मरान हो जाएं, फिर आजमाइशों का दरवाजा खुलता है। ये दरअसल हमारी नाअहली का सबूत होता है। इसीलिए हजरत शेख अक्सर फरमा रहे हैं, भाई जरा वोटा डालो यारो, मुनासिब आदमियों को डालो, खाली पीली कमीने लोग आके बैठ गए, परेशानियां हो रहे हैं। हम अगर ईमानदारी से वोट ही डाल लेते तो कम से कम ऐसे लोग तो आते जो हमें शरीयत पर तो जिंदा रहने देते। गलतियां हो ही नहीं हुई हैं, कहीं ना कहीं तो होगी। अरे किसको डालना है? हम यहाँ वोटिंग का बयान करने नहीं आए, हम ये बताने आए हैं वकाना ज़ईम अल-क़ौम अरज़लहुम, जब कौम के हुक्मरान बाइख्तदार लोग, जलील तरीन लोग हुक्मरान बन जाएं, फिर समझ लो कि अल्लाह की तरफ से आजमाइशें आएंगी, क्योंकि इनको हुक्मरानी पर तुम ले जाते हो। तुम्हारी नाअहली की वजह से, तुम्हारी बुजदिली की वजह से, या तुम्हारी तजाहुल और तसाहुल की वजह से, ये जब इख्तदार पर आए हैं तो पूरी कौम का जो नुकसान हो रहा है,
हमारे गलती की वजह से हो रहा है तो उसका इताब हम पर भी होगा, हम पर आजमाइश लेंगे। وَأُكْرِمَ الرَّجُلُ مَخَافَةَ شَرِّهِ, आजमाइशें क्यों आती हैं? अरे साहब खालू करा दिए होंगे, चचा करा दिए होंगे, मामू मामी करा दिए होंगे, फूफा फूफी करा दिए होंगे, तो छोड़ो भाई जरा ये झांक के देखो कहीं मैं ऐसा तो नहीं हो गया कि लोग मेरे डर की वजह से सलाम अलैकुम साहब बोल रहे हैं। अपने को देखना, किसी दूसरे को नहीं देखना, अपने आप को देखो कहीं मैं ऐसा तो नहीं हो गया कि मेरे डर की वजह से लोग मुझे सलाम कर रहे हो। अगर मैं ऐसा हो गया तो फिर मुझ पर आजमाइशों का दरवाजा खुल जाए। नहीं समझ में आया अभी भी, थोड़ा और लेवल नीचे ला के बात करता हूं। ससुराल को जाते नहीं जाते, सुबह सुबह बुड्ढा उठ के भाग रहा थैली लेके, सुबह सुबह बुड्ढी उठ के जा रही चूल्हे गने, अरे क्या जी तुम कब भी बाजार को नहीं आते, इतनी सुबह को 9 बजे से पहले नहीं उठते तुम, घुटनों में दर्द बोल गए कई गुजार। नहीं दामाद साहब घर को आए हुए है ना, तो अच्छा ख्याल नहीं करा तो बेटी के साथ क्या करते है? होता नहीं होता है, एक माशरे में जो चल रहा है वो फैमाइश के लिए है। आप ऐसे नहीं है मुझे उम्मीद है, लेकिन समझाने के लिए, हदीस को वजाहत से समझाने के लिए मैंने अर्ज किया है। अगर तुम ऐसे हो गए हो कि तुम्हारे डर का मेरी बेटी के साथ गलत सलूक करता है, का मेरी बेटी के साथ ज्यादती करता है, जाते घर में शुरू कान पकान, तेरा अब्बा मेरा ख्याल नहीं करा, तेरी अम्मा मेरा ख्याल नहीं करी, सालन में नमक ज्यादा था, मिर्ची ज्यादा थी, दूसरे दामाद आए तो ऐसी करते हैं कि अब मेरे साथ ऐसा सलूक करेगी। अब ये बेचारी का कान पक गया भाई, जो उनके मुकद्दर, जो उनकी इस्तेदात में था, जो उनकी ताकत में था। अगर तुम वाकई चाहते हो कि तुम्हारा इकराम हो, आसान हल बताऊं, अपने को सिफात मोहम्मदी से आरास्ता कर लो, अपने को अखलाक मोहम्मदी से आरास्ता कर लो, फिर उसके बाद जरूरत ही नहीं है कि किसी को कहो कि तुम मेरा इकराम करो, तुम्हारी सूरत देख के लोग तुम्हारे अखलाक की वजह से तुम्हें सलाम करें। कितने ऐसे पहलवान हैं जब वो गुजरते हैं तो सलाम अलैकुम साहब, सलाम अलैकुम साहब, सलाम अलैकुम साहब, काहे को सलाम कर रहे साहब? अरे जान दे माटी मिला, सलाम नहीं करे तो बाद में आके कहां लड़ता की बोले, नहीं जाते गाली देते नहीं देते। तो कहीं हम ऐसे तो नहीं हो गए? अगर हम ऐसे हो गए हैं कि हमारे डर की वजह से लोग हमारा इकराम कर रहे हैं, वह उकरी मर जो मखाफत शर्री, तुम्हारे शर के डर से लोग तुम्हारा इकराम करने लगे, फिर अल्लाह की जानिब से आजमाइश आती। वरतफअत अलअस्वात फिल मसाजिद, फिर फरमाया कि जब मसाजिद में दुनिया की बातें बुलंद आवाज से की जाने लगी। अल्हम्दुलिल्लाह ये मस्जिद बहुत अच्छी है, बहुत से मसाजिद में देखने में आया, मैं सदर तू सदर, मैं खाजिन तू खाजिन, मैं मोतेमत तू मोतेमत, ये इमाम नहीं रहना वो इमाम आना, वो इमाम नहीं रहना ये इमाम आना, बहुत से मसाजिद में ऐसे झगड़े होते हैं। ये सब बातें बाहर किसी घर में मीटिंग करो, मस्जिद में करने की ये बातें नहीं है। मस्जिद अल्लाह का घर है, अल्लाह की इबादत की जगह है, अल्लाह के आगे अजमत से अपने आप को झुकाने की जगह है। उसके घर में आकर उसके सामने हम तो मैं करें अच्छा लगे? अरे अल्लाह तो अल्लाह है, सरकारे मदीना का अदब बताते हुए अल्लाह ने फरमाया तुम नबी के सामने भी बुलंद आवाज से बात नहीं कर सकते। अगर तुम नबी के सामने भी आवाज बुलंद करोगे उसके नतीजे में होगा तुम्हारी सारी नीतियां बर्बाद कर दी जाएंगी। जब नबी का ये इकराम है तो उस नबी को भेजने वाले खुदा का क्या इकराम होगा? हमने ये भुला दिया और मसाजिद को गीबतगाहें बना दी और मसाजिद को दुनियावी मशगूलियात की जगह बना दी, लड़ने और झगड़ने की जगह बना दी। इसके नतीजे में फिर आजमाइश आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए, फैसला अपने दिल से लीजिए, सख्ते कल्बक किसी और से पूछने की जरूरत नहीं। वशुरिबत अल-खम्र, और जब शराबें आम पी जाने लगे तब फिर आजमाइशें जरूर आने। वलुबिस अल-हरीर, और जब मर्द औरतों का लिबास, इसकी एक तफसील है, मैं पूरी तफसील को खुलासे में सुनाना चाहता हूं। जब मर्द औरतों का लिबास पहनने लगे, और जब औरतें मर्द का लिबास पहनने लगे, और जब मर्द नर्मो नाजुक लिबास पहनने लगे जो औरतों के लिए जेबा है,
या औरतें ऐसा लिबास पहनने लगे कि उनके आज़ाए मस्तूरा जाहिर हो जाएं, उभर जाएं, नजर आ जाएं या महसूस हो जाएं। जब ऐसा लिबास पहना जाने लगे तब आजमाइशें जरूर आएंगी। अब मुझे बताओ माशरे में ऐसा हो रहा है कि नहीं हो रहा है? क्या बच्चियां ऐसी चस्पीदा लिबास नहीं पहनती कि वो चलती हैं तो उनका पूरा जिस्म नमोदार हो जाता है? क्या बच्चे ऐसा लिबास नहीं पहनते जो औरतों के लिए जेबा है? अगर ये हो रहा है तो फिर आजमाइश उसकी वजह से है। वउत्तक़िदतिल क़यान, जब गाने गाए जाने लगे तो फिर अल्लाह की जानिब से आजमाइश आती है। अब गाने गाए जा रहे हैं कि नहीं गाए जा रहे हैं? कहाँ गाए जा रहे हैं? नहीं मुझे हम लोग तो नहीं गाते, फोन में है नहीं है, फोन में है नहीं है। अब यह देख लेना अपना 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 जायजा, अपना मुहासबा। जब गाना गाया जाने लगे तब भी आजमाइशें आती, सिर्फ गाना गाने पर नहीं आती। वल मआज़िफ, नज़फ की जमा, जब नाच गाने के आलात जमा किए जाएं तब भी आजमाइश आती है। मेरा और आपका फोन, मैं भी उसमें शामिल हूं, क्या इससे खाली है कि मेरे फोन में म्यूजिक न बजती हो? अगर म्यूजिक मेरे फोन में बजती है, अगर म्यूजिक आपके फोन में बजती है, तो इसका साफ और खुला मतलब यह है कि ये आलात मौसीकी में से है। अगर हमने इसका जायज इस्तेमाल नहीं किया फिर आजमाइश आएगी। बहुत से तो ऐसे हैं मस्जिद में रहते लेकिन गाना शुरू हो जाता, दाखिल अलैहि रहमा रहते तो बोलते थे उसके पीछे क्या है, इसके पीछे क्या है, बल्कि शुरू हो गया करते, इधर अल्लाहु अकबर बोलते। मेरा जुमला नहीं है, हज़रत आकिल अलैहि रहमा चूंकि ज़रीफ़ुत्तबा थे, हंसाते हंसाते हकायक बयान करना आपका मलका था, तो आपने फरमाया था इसके पीछे क्या है, उसके पीछे क्या है, नहीं मालूम, जाके देख ले बाप। मस्जिद में लगाने की चीज़ है ये, लेकिन ऐसा उसने रिंग ट्यून लगा लिया था, मस्जिद में आया फोन नहीं बंद किया, अब वो अल्लाह अकबर बोल के रकात माने, उसका फोन आ गया तो उसमें वो आवाज आने लगी। तो मसाजिद में गाने की आवाजें पहुंचाई कि नहीं पहुंचाई? पहला गुना ये कि आलात मौसीकी नहीं रखना था, और फिर उसको बजाया भी तो लाके मस्जिद में बजाया, अजाब पर अजाब है ये तो। तकरीबन हो गया, इदा कान अल-मग़नम मुद्वला, कौम का सरमाया जाती जागीर समझें, वल अमानतु मग़नमा, अमानत में माल गनीमत को अमानत को माल गनीमत की तरह हलाल समझेंगे, ये छोड़ दिया जाए। वल अमानतु मग़नमा वज़्ज़कातु मग़रमा, जब जक़ात को तंगदिली से देंगे। वतअर्रजु ज़ौजतहु, बीवी की फर्माबरदारी में शरीयत की खिलाफ वर्जी करेंगे। वअक़ा उम्मुहु, माओं को झिड़केंगे। वबर्रा सदीक़हु, दोस्तों से यारियाँ लगाएंगे। वजफ़ा अबाहु, लेकिन अपने बाप के साथ नारवा सलूक करेंगे। वकान ज़ईमुल क़ौमि अरज़लहु, और कमतरीन लोग आला ओहदों पर और मनासिब पर फायज हो जाएंगे। वउक्रिमर रजुलु मखाफत शर्रिही, जब लोगों का इकराम उनके डर की वजह से किया जाने लगेगा। वरतफ़अतिल अस्वातु फिल मसाजिद, मस्जिदों में आवाज़ें बुलंद होने लगेंगी। वशुरिबतिल क़म्र, और जब शराब पी जाने लगेगी। वलूबिसल हरीर, जब लिबास नापसंदीदा पहना जाने लगेगा। वउत्तक़िदतिल क़यान, जब गाना गाया जाने लगेगा। वल मआज़िफ़, आलात मौसीकी को जमा किया जाने लगेगा। यह है 14 काम। अब आखिर का जो मैं बोलना चाहता था, अज़ान की तरह होता दोबारा नहीं बोलेंगे, टाइम पे नहीं करना, मामूल कब का है ना टाइम, अभी थोड़ा टाइम है। आखिरी जुमला है, इसको अच्छी तरह जहन में रखना। मैं असल में सुनाना चाहता था ये, लेकिन चूंकि एक रिवायत के पूरे अल्फाज थे तो वो सुना देना चाहा सबक के तौर पर। याद रखें, इन चीजों से अपने को बचाएं। आखिरी चीज इस हदीस की जो बताई गई है, ولعن آخر هذه الأمة أولها, और जब बाद वाले लोग यानी हम पहले वाले लोग यानी सहाबा को लान तान करने लगे, फिर अल्लाह की जानिब से आजमाइश आए। इसके दो दर्जे, पहली आजमाइश
आजमाइशें ही शुरू हो जाएंगी जब हम इब्तदाई काम में पड़ जाएंगे, जब हम उसके आदि हो जाएंगे, फिर अब उसके बाद आजमाइश नहीं आएगी। वो तो आजमाइश जो थी ताकि बंदा तौबा कर कर रुजू करे, इसलिए थी। बीमारियां जो आई, परेशानियां जो आई, हालात जो आए, वो तो सिर्फ इसलिए थे कि बंदा तौबा करे, अल्लाह की तरफ रुजू करे। लेकिन बंदे ने अभी तौबा नहीं की और उसने मुस्तकिल जम गया, तो क्या अब ये अल्लाह में छोड़ देते? जम तो छोड़ दो, उसको हो गया। उन्हें उसके बाद का मरहला आखिर का हदीस का जो है ना, वो इंतहाई सख्त तरीन तकलीफ दार। وَلَعَنَ آخِرُ هَذِهِ الْأُمَّةِ أَوَّلَهَا فَلْيَرْتَكِبُوا عِنْدَ ذَلِكَ। जब तुम्हारे सामने ये सब होने लगे ना, तो समझ जाना रीहन हमरा, सुर्ख आंधियों का इंतजार करो, सुर्ख आंधियों का इंतजार करो, और खस्पन या जलजलों का इंतजार करो कि जमीन फटे और तुम धस जाओ, कि अब कुछ बाकी बचा ही नहीं है कि तुम्हारी हिफाजत की जाए। और मस्कन, तुम्हारी ये 15 कामों में नाफरमानी, अल्लाह के हुक्म के खिलाफ वर्जी, नबी के बताए हुए रास्ते की खिलाफ वर्जी के नतीजे में अब तुम इस दहाने पर खड़े हो, बईद नहीं कि अल्लाह तुम्हारी सूरत को सूअर बना दे। और मस्कन, चेहरों का बिगाड़ दिया जाना, और रीहन हमरा, सुर्ख आंधियों का इंतजार करो। अगर ये 15 काम होने लगे और जायजा लो, क्या ये 15 काम हो रहे कि नहीं हो रहे? अगर ये हो रहे हैं तो आखिर में अब 3 अजाबों की शक्लें बाकी रह गई हैं। मगर मैंने कहा था इमामुल अंबिया के कुर्बान जाएं कि उनकी दुआ ने हमें बचा लिया हुआ है, वरना कभी के हम हलाक हो जाते, क्योंकि जिन 15 कामों से इस उम्मत को रोका गया था, आज उम्मत का फर्द फर्द उस काम पर लगा हुआ, किसी न किसी में तो पड़ा हुआ है। पूरे एक साथ ना भी कर रहा तो कोई ना कोई काम तो कर रहा है। अगर वो आजमाइशों में है, तौबा करे उस अमल से, निकले उस अमल से, रुजू करे अल्लाह की तरफ, ताअत में आए, और अल्लाह के रसूल ने जो तरीका बताया है उस तरीके को इख्तियार करे, बच सकता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत बड़े गफूर और रहीम है। लेकिन अगर तौबा नहीं करेगा तो फिर इंतजार करना चाहिए मुझे भी, और इंतजार करना चाहिए आपको भी। किसका? सुर्ख आंधियों का, रीहन हमरा और खस्फन, अब जलजलों का इंतजार करो। क्यों जलजला आया? साइंटिस्ट बड़ा परेशान, जमीन हिल गई, कई को हिली, पत्थर हिल गया, शायद इसलिए जलजला आया। अबे गधे, पत्थर के हिलने से नहीं आता, तुम जमीन पर इतना बोझ डालते हो गुनाहों का कि जमीन भी उसका तहम्मुल नहीं कर पाती, तब उसमें जाकर शिगाफ आ जाता है, फिर जलजले आते। औ खस्फन औ मस्कन, क्या तुमने नहीं देखा सिर्फ एक हफ्ते के दिन मछलियां मत पकड़ो, इतना ही कहा था अल्लाह ने, जब इतनी नाफरमानी पर उनको अल्लाह ने बंदर बना दिया, इतनी नाफरमानी पर अल्लाह ने उनको सुपर बना दिया, तो इतनी नाफरमानियों पर हमें क्या बना देना चाहिए? भाई इस वक्त हम सिर्फ तौबा ही कर सकते हैं, शुक्र कर सकते हैं हुजूर अलैहिस्सलाम पर दुरूद भेजकर कि उनकी दुआओं की वजह से हम हलाक नहीं हुए, बचे हुए हैं। वरना तो ये तो 15 काम तो हम आंखों से रोज देख रहे हैं, सुबह को देखते हैं, दोपहर को देखते हैं, शाम को देखते हैं, कोई घंटा ऐसा नहीं है, कोई लम्हा ऐसा नहीं है जिसमें इन 15 कामों में से किसी काम के किए जाने की कोई खबर और कोई इत्तला हमें न मौसूल होती हो। हर लम्हा हमें हालात मिलते रहते हैं, खबर मिलते रहती है। बिलखसूस हमारी अपनी ही कोताहियां क्या कम थी कि इस उम्मत को दीन से दूर करने के लिए, इस उम्मत को तबके उलिया से दूर करने के लिए, इस उम्मत को मुंतखबा खुदाबंदी शख्सियात से दूर करने के लिए नित नए फितने वजूद में आ गए। कोई कहता है हम सिर्फ कुरान मानेंगे हदीस नहीं, कोई कहता है हम कुरान हदीस मानेंगे बाद वाले लोगों को नहीं। जब नहीं मानेगा तो कुरान हदीस तेरे तक पहुंचा तो साबित तो करके बता दे। जब उनसे ये कहा जाता है कि भाई जो पहले लोग ईमान लाए वैसे ईमान लाओ, तो यूं कहते हैं वैसे बेवकूफ होंगे जैसा हम ईमान लाए। मैं नहीं कह रहा, ये कुरान में है। आप कहेंगे कि सर मुसा क्या बात कर रहे हैं मेंबर पे बैठ। वइदा क़ील लहुम आमिनू कमा आमनन्नास क़ालू अनुमिन कमा आमनस्सुफहा अला इन्नहुम हुमुस्सुफहा वलाकिन ला यअलमून। जब लोगों से कहा जाता है कि सहाबा की तरह ईमान,
सबसे पहले इस बात को अच्छी तरह जहन में रखिए, हमारे लिए ईमान में उसवा और नमूना कौन है? कौन है भाई? बाज लोगों को गुमान है कि हमारे लिए ईमान में नमूना हुजूर अलैहिस्सलाम की ज़ाते किरामी। तो इस गुमान से निकालने के लिए हजरत थानवी की ये इबारत सुनाता हूं, चाहे पिद्दी दा शोरबा हो। समझ में आया? नहीं समझ में आया? चाहे निस्बत खाक रा बा आलम पाक, तुम्हारी औकात क्या है? सरकार कहाँ? तुम अपना ईमान सरकार के ईमान के जैसा कभी बना भी सकते हो? वो ईमान बिल मुशाहिदा रखने वाले हैं, वो अल्लाह को भी देख रहे हैं, वो जन्नत को भी देख रहे हैं, वो जहन्नम को भी देख रहे हैं, वो फरिश्तों को भी देख रहे हैं, वो खलम तकदीर को भी देख रहे हैं। ईमान बिल मुशाहिदा है ना, तुम्हारा ईमान हो सकता है ऐसा? कभी हो सकता है? हमारा ईमान तो गैबूबियत पर है, हमने देखा नहीं। ईमान लाया है फरमाने मुस्तफा पर, अल्लाह को नहीं देखा, फरिश्तों को नहीं देखा, जन्नत को नहीं देखा, जहन्नम को नहीं देखा, खलम तकदीर को नहीं देखा, लेकिन खबर दी मुखबिर सादिक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, तो हम खबर पर ईमान लाए हुए हैं। तो गैब पर हमारा ईमान है, मुशाहिदे का हमारा ईमान नहीं। मुशाहिदे का ईमान तो हजरत अंबिया का ईमान, बिलखसूस इमाम अंबिया सैयद आलम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ईमान है। कहां तुम्हारी औकात है कि तुम आका के ईमान के जैसी ईमान की शक्ल बना सको? हो सकता है? नहीं हो सकता। चाहे निस्बत खाक रा बा आलम पाक, लिहाजा तुम्हारे लिए उसवा और नमूना ईमान में हजरत सहाबा हैं। इसीलिए अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया, तुम ईमान लाओ सहाबा की तरह, नबी की तरह नहीं फरमाया। फइज़ा क़ील लहुम आमिनू कमा आमना अन्नास, और लोग भी तो ईमान लाए हुए हैं नबी पर, तो जिन लोगों ने पहले ईमान लाया है वो तुम्हारे लिए ईमान में उसवा है, वो तुम्हारे लिए ईमान में नमूना है। जब उन्हीं को जब तुम लान काम करोगे, जब उन्हीं को बुरा भला कहोगे, तो तुम पर ना, तो तुम तक न ईमान पहुंच सकता है, न कुरान पहुंच सकता है, न फरमान मुस्तफ़ा पहुंच सकता है, न इजमा पहुंच सकता है। इजमा तुम मानते ही नहीं हो, तो कुरान हदीस भी तुम तक पहुंची उन्हीं वास्तों से पहुंची। तो भाई इस वक्त के फितनों में अपने ईमान की हिफाजत इस तौर पर करें कि सहाबा की अजमत को इतना बताओ कि जो उन पर लान तान कर रहे हैं या तबर्रा कर रहे हैं, उनकी आवाजें दब कर खत्म हो जाए। उनकी मुखालफत का तरीका क्या है? हमारे शेख हज़रत शाह जमालुर रहमान साहब दामत बरकातहुम ने एक तरीका हमें दिया है, हम हैदराबाद पर इस पर काम कर रहे हैं तहफ्फुज़ ख़त्मे नबुव्वत के तहत में। वो ये कि भाई देखो, एक लकीर है, जब उस लकीर को तुम तोड़ना चाहोगे, काटना चाहोगे, उसको छोटा करना चाहोगे, तो लड़ाई होगी, टकराना पड़ेगा। हम इस मुल्क में हैं कि यहाँ टकराव नहीं चाहते, तो क्या करेंगे? दूसरी लकीर डालो। दूसरी लकीर क्या है? अजमत सहाबा को इतना पढ़ो, इतना पढ़ाओ, इतना बोलो, इतना सुनवाओ कि लोगों को अगर सुनने में उनकी बात आए भी नहीं, तो समझ आ रही? दूसरी लकीर क्या खींचेंगे? अजमत सहाबा। क्यों? इसलिए कि हदीस में नबी ने खबर दे दी है कि जब बाद वाले लोग सहाबा पर तबर्रा करेंगे, लानतान करेंगे, उनको बुरा भला कहेंगे, तो फिर अब तुम्हें किसी और चीज़ की नहीं, अल्लाह के अजाबों की शक्लों में से किसी शक्ल का इंतज़ार करना होगा, या सुर्ख आंधियों का इंतज़ार करना होगा, या ये कि ज़मीन में जलजलों का इंतज़ार करना होगा, या ये कि चेहरों के बिगाड़ दिए जाने का इंतज़ार करना होगा। इतनी शदीद मजम्मत इसकी आई, अल्लाह के नबी ने मुतवज्जेह किया है उस जानिब में, الله الله في اصحابي لا تتقدوهم غرضا من بعدي فمن احبهم فبحبي احبهم ومن ابغضهم فببغضي ابغضهم। अल्लाह से डरना, देखो अल्लाह ख्याल रखना इस बात का, मेरे बाद मेरे सहाबा के बारे में मुहतात रहना। जो उनसे मोहब्बत करता है, दरअसल वो मुझसे मोहब्बत की वजह से उनसे मोहब्बत करता है, और जो उनसे दुश्मनी रखता है वो दरअसल मेरा दुश्मन है, और जो नबी का दुश्मन है वो कभी कामयाब हुआ है? ये मेरे जुमले नहीं है, सैयदत आलम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। तो भाई इस वक्त में हम आपसे गुजारिश कर रहे हैं कि मौजूदा दौर के इन फितनों में कभी कभी कहीं कहीं से कोई एक बात ऐसी मालूम होगी कि बड़ी भली लगती है, लेकिन वो बात अगर सहाबा के खिलाफ है तो कान खड़े हो जाना चाहिए कि यहीं से ईमान के रुख्सत होने का सामान हो रहा।
अपने को अजमत सहाबा से जोड़े रखो और इन 15 कामों से बचो कि ये 15 काम वो हैं जिनकी वजह से इब्तदा आजमाइश होती। अगर अपने को आजमाइशों में देखो तो पहले अपना मुहासबा करो कि इन 15 कामों में से कोई काम मुझसे तो नहीं हो रहा, अगर हो रहा है तो उससे निकलो, तौबा करो, अल्लाह बचा ले। लेकिन अगर नहीं निकले और उसमें मजबूत हो गए और जम गए, फिर अब किसी और का नहीं, अल्लाह के अजाब का इंतजार करने की जरूरत है। अल्लाह पूरी उम्मत मुस्लिमा की हिफाजत फरमाए।